जब कहीं पे कुछ नहीं भी नहीं था, वही था वही था वही था वही था, वो जो तुझ में समाया, वो जो मुझ में समाया, मौला वही वही पाया। लाल बाग के करीब जहां हमने टेंट बस्ती कायम की है, और सुबह तकरीबन 9 बजे से लेकर इस वक्त 1 बज रहा है, और हमने तकरीबन 500 से ऊपर यहाँ पे पेशेंट चेक किए हैं, और चेक करने के साथ साथ उनको हमने फ्री में दवाई भी दी हुई है। कादिर कुरैशी फाउंडेशन के प्लेटफॉर्म से मेक्टर फार्मा का नहायत ही शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने इस वक्त हमारे साथ तावन किया।